दोस्तों यदि मैं आपसे कहूं कि आपके गर्दन में 10 किलो वजन बांध दिया जाए तो आप इसे कितने दिनों तक लटकाते हुए घूम पाएंगे। दोस्तों ऐसा ही हुआ एक बारहसिंगे के साथ, जो लगातार 2 वर्षों तक अपने गले में 10 किलो से ज्यादा वजन का टायर लेकर घूमता रहा। और जब यह जंगल के एक किनारे पहुंचा तो वन विभाग की टीम ने कैमरे में इस तस्वीर को कैद किया, जिसके बाद वन विभाग के कर्मियों के सामने यह टारगेट आ गया कि कैसे भी इस बारहसिंगे के दिक्कत को दूर करना है। फिर कैमरे से इस बड़े से जंगल में इस बारहसिंगे को ट्रेस किया गया और फिर उसे बेहोशी की सुई दी गई। काफी मशक्कत करने के बाद भी वो टायर नहीं निकला, क्योंकि उस टायर के अंदर थे लोहे के पतले पतले तार लगे हुए थे। फिर दोबारा उस बारहसिंगे को बेहोशी की सुई देना उस बारहसिंगे के लिए खतरा साबित हो। उसके बाद कोई उपाय न दिखने के कारण वन विभाग के कर्मियों ने बारहसिंगे के सिंग को काट दिया। लेकिन आप टेंशन मत कीजिए, बारहसिंगे का जो सिंग है वो 2 साल में पुनः अपना जगह पर आ जाता है, बहुत तेजी से बढ़ता है। लेकिन सवाल पैदा ये होता है कि बारहसिंगे के सर में ये टायर गया कैसे। तो दोस्तों जब बारहसिंगा बहुत छोटा होगा और उसके सिर में अभी सिंग नहीं जमे होंगे, तभी वो टायर उसके गर्दन में चला गया होगा। तो दोस्तों वन विभाग के कर्मियों ने काफी दरिया दिल्ली दिखा करके इस बारहसिंगे के टेंशन को दूर किया और इसके बाद देखिए कि आजाद होने के बाद बारहसिंगा कितना खुश है। तो वन विभाग के कर्मियों के इस दरिया दिल्ली के लिए एक लाइक तो बनता है।